ये कोविड-19 ने जिंदगी में जहर घोल दिया। मेरा तो नर्क फ्रॉम होम चल रहा है भाई साहब। किसी ने बोला भाई आपके कपड़े पे ब्लैक फंगस चिपक गया। ऐसे कैसे रह जाएगी ब्लैक फंगस, पीली फंगस, सफेद फंगस। ऐसे बिछा के कपड़ा झाग डालो, ऊपर से बिरस पकड़ो, ये यूं दो पटके ऊपर तक खींचो, तेरी बहन को नमन, फंगस को उल्टियां लगवा दूंगा। एक आरोग्य सेतु का सेतु तोड़ू, साला स्लॉट मिलता नहीं, ओटीपी घुसेड़ो। अबे अमरती की चाट ले लाल लाल, यहाँ काम चल रहा है, इन्हें वीडियो बनानी है। भैया मैं क्या कह रहा था, कोविन वेबसाइट में डाल दो अपना एल, वो हो जाएगी कोलिन। स्लॉट दिलवा दो, हम जिमाम जिमाम बिंग बिंग, बहुत सस्ते न सर।